नमस्कार दोस्तों, ने फ्रेश कमाल के वीडियो के साथ आपसे यह स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फर्स्ट पोस्ट में। दोस्तों वीडियो में आप सभी को कैसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन को फ़ोन में डाउनलोड करके आपको बहुत मज़ा आएगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन में आपको नए नए यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे। अपने मूड के हिसाब से आप रिंगटोन फ़ोन में लगा सकते हो। और यकीन मानिए, जब आप उस रिंगटोन एप्लीकेशन से रिंगटोन फ़ोन में सेट कर लोगे और आपके फ़ोन में आपके दोस्त, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड कोई भी कॉल करेंगे और आपके फ़ोन में वो रिंगटोन बजेगा, आपके आसपास जो भी होंगे आपके फ़ोन के रिंगटोन को सुनकर ज़रूर से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे आपने ये रिंगटोन कहाँ से लाया। अगर आपको जानना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कैसे रिंगटोन को डाउनलोड करना है, कैसे रिंगटोन को फ़ोन में सेट करना है, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए और आप अपने मूड के हिसाब से रिंगटोन फ़ोन में लगा सको। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते वीडियो को हम फटाफट से शुरू करते हैं मुस्कुराते हुए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जरूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के इसे ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट लिखिए, बेस्ट रिंगटोन्स 2020। दोस्तों यहाँ पर ये छोटा सा कमेंट लिख कर इसे ज़रूर से सेंड कर देना। दोस्तों फ़ोन में कमाल के नए नए यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और आप मेरे लिंक से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना ताकि आप सही एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सको। और ये सेम इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है सेट कॉलर ट्यून, सेट कॉलर ट्यून के ऊपर क्लिक कीजिए और दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे रिंगटोन्स देखने को मिलेगा। और ये देखिए बहुत सारे यहाँ पर लेटेस्ट और यूनिक डिफरेंट रिंगटोन्स हैं और ऊपर देखिए डिफरेंट कैटेगरी है, बॉलीवुड, ऑलराउंड, बर्ड, गिटार और यहाँ पर देखिए लव, गॉड, इंग्लिश रिंगटोन आपको मिल जाएंगे, डायलॉग्स आपको मिल जाएगा, फ्रेंडशिप, गुजराती, पंजाबी, तमिल और यहाँ पर देखिए राजस्थानी, मराठी, तेलुगु, उर्दू, भोजपुरी, नेपाली, अरबिक। सो यहाँ पर बहुत सारे कैटेगरी से आपको रिंगटोन्स मिलेंगे। बस यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट कीजिए, जिस भी कैटेगरी से आपको यहाँ पर रिंगटोन सिलेक्ट करना हो। कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद उस कैटेगरी के अंदर आपको देखिए बहुत सारे रिंगटोन्स मिलेंगे। किसी भी रिंगटोन को प्ले करके सुनने के लिए बस यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये रिंगटोन आप इंस्टेंट प्ले करके सुन सकते हो, जैसे कि यहाँ पर ये रिंगटोन डाउनलोड हो रहा है। दोस्तों बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है, पर मैं आपको यहाँ पर रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता किसी भी कैटेगरी से, चैनल पे कॉपीराइट इशू हो जाएगा। जो भी रिंगटोन आपको अच्छा लगे उसे फ़ोन में सेट करने के लिए ये 3 लाइन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर सेट एज ए रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और ये रिंगटोन आपके फ़ोन में सेट हो जाएगा। नोटिफिकेशन में सेट कर सकते हो, अलार्म में सेट कर सकते हो ये रिंगटोन को। उसके अलावा ये एप्लीकेशन के अंदर और भी बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं। यहाँ से आप अपने नाम का रिंगटोन भी बना सकते हो। नेम रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और बड़ी आसानी से अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हो। यहाँ पर क्लिक कीजिए और आपका जो भी नाम है, जिस भी नाम से आप रिंगटोन बनाना चाहते हो, बस यहाँ पर वो नाम लिखिए। फिर यहाँ पर ये वॉल्यूम इसे फुल कर दीजिए। इसे फुल करने के बाद यहाँ पर इसे आप सिलेक्ट कीजिए, जो भी आपको यहाँ पर कमांड सिलेक्ट करना है यहाँ पर क्लिक करके आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो। फिर यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको जो भी सही लगे यहाँ से सिलेक्ट कीजिए। फिर यहाँ पर देखिए ऑप्शन है प्ले रिंगटोन। सो यहाँ पर मैं आपको प्ले करके भी सुना देता हूँ। Hey Ayush, your phone is ringing. Please answer the phone. दोस्तों जैसा कि आपने यहाँ पर सुना, इस तरीके से आप ये रिंगटोन प्ले करके यहाँ पर सुन सकते हो। ये रिंगटोन डाउनलोड करके आप फ़ोन में लगा सकते हो, किसी के साथ भी यहाँ पर ये रिंगटोन शेयर कर सकते हो अपने नाम का रिंगटोन बना के। उसके अलावा यहाँ पर देखिए MP3 कटर, आपके फ़ोन में जो भी सॉन्ग्स हैं उन्हें अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करके रिंगटोन बना सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर देखिए स्टेटस सेवर, यहाँ पर क्लिक कीजिए और आपके व्हाट्सएप में जो भी स्टेटस फ्रेंड ने शेयर किया होगा यहाँ से डायरेक्टली उस स्टेटस को ओपन कर सकते हो। यहाँ से आप किसी के साथ शेयर कर सकते हो और ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर देखिए वीडियो, आपके व्हाट्सएप स्टेटस में जो भी वीडियोस होंगे यहाँ पर वो सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से बड़ी आसानी से एप्लीकेशन के अंदर इतने सारे काम कर सकते हो। एप्लीकेशन लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। मैं आशा करता हूँ कोई छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।